हेलो फ्रेंड्स, ये देख सकते हो मेरे हाथ में जो नोबल कॉइल्ड ऑर्नामेंट है, देख सकते हो आप। इसका यूज़ ऐसा है, इसके सर दर्द, नाक बंद होना, गले में खराश होना, वो सब को ट्रीट करता है ये देख सकते हो आप। ये आयुर्वेदिक है। इसके अंदर यूकेलिप्टस है, मेंथा है, सिनेमन है और कैम्फर है। यूकेलिप्टस मतलब नीलगिरी, सिनेमन मतलब अपना दालचीनी वगैरह और कैम्फर मतलब कपूर। ये देख सकते हो एकदम टोटल आयुर्वेदिक है, नोबल कोल्ड। इसका जो प्राइस है वो 55 रुपीज़ है, देख सकते हो आप। और ये मैनकाइंड का है, मैग्नेट मैनकाइंड। और आपको इसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो कमेंट बताएं मुझे, मैं इसके बारे में पूरा वीडियो डाल दूँगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।